अब से ऐसा ही आएगा Q&A। संडे को नहीं भी आ सकता है, मंडे, ट्यूसडे, ऐसे टाइम पर आएगा Q&A, क्योंकि कभी कभी ऐसा टॉपिक निकल जाता है जो मुझे आप लोगों को देना जरूरी होता है उसी टाइम पर, इसीलिए Q&A लेट हो जाता है। और हाँ, आप लोग क्वेश्चन बहुत ही कम कर रहे हो। पिछले वाले Q&A वीडियो के अंदर बहुत ही कम क्वेश्चन था, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछो ताकि मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू कर पाऊँ। और सिर्फ सैमसंग M21 से रिलेटेड क्यों क्वेश्चन कर रहे हो भाई, दूसरे क्वेश्चन भी करो। बहुत सारा टेक रिलेटेड कंटेंट है, उन सब से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन पर। मैं आंसर देने का ट्राई करूंगा, लेकिन आप क्वेश्चन तो करो पहले। क्वेश्चन ही नहीं मिल रहा है, और सिर्फ M21 से रिलेटेड क्वेश्चन, हर बार रिपीटेटिव क्वेश्चन आ जाता है, इसीलिए क्वेश्चन बहुत कम है। इस वीडियो में 7 ही क्वेश्चन है सिर्फ। तो चलो अब देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन किया आप लोगों ने और आंसर देते हैं। प्लीज क्वेश्चन करो #AskNeo लगाकर। तो अब चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो किया है आशीष यादव ने। ये पूछ रहे हैं कि भाई अपडेट के बाद भी इनबिल्ट ऐप लॉग जो हिडन था और वन हैंड ऑपरेशन प्लस काम करता है क्या। जिन लोगों को नहीं पता, M21 के अंदर, हाँ ये M21 से रिलेटेड क्वेश्चन है, M21 के अंदर इनबिल्ट ऐप लॉक है। हाँ, आप लोगों को नहीं मिलता है सेटिंग्स के अंदर, बट वो हिडन है और उसको कैसे एक्सेस करना है उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है। नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हो, आई बटन में लिंक दे दूंगा मैं। तो ये पूछ रहे हैं कि वो अभी भी है क्या इस अपडेट के बाद, 1.4.1 अपडेट के बाद। तो हाँ भाई, अभी भी मिल जाएगा। एप्लीकेशन को, उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके आप सर्च करोगे तो देखने को मिल जाएगा ऐप लॉक। और वन हैंड ऑपरेशन प्लस ये गैलेक्सी स्टोर से ही आप डाउनलोड कर सकते हो। सर्च करो वन हैंड ऑपरेशन प्लस और वहाँ से सिंपली डाउनलोड कर दो। सेकेंड क्वेश्चन सिद्धांत सुरवा से, सॉरी भाई मैंने अगर आपका नाम गलत प्रोनाउंस किया हो तो। भाई अपडेट के बाद मेरे फ़ोन के नोटिफिकेशन पैनल में एक्स्ट्रा डिम का ऑप्शन था, पर थोड़ी देर के बाद गायब हो गया, जादू। तो ये कुछ लोगों ने कमेंट पर बोला था कि अपडेट के बाद मतलब साथ साथ ही जब देखा तब था, बट थोड़ी देर बाद गायब हो गया। अब सैमसंग वालों ने ऑप्टिमाइज ही किया है वैसे तरीके से 1.4.1 को कि M21 में ये ऑप्शन है, बट हिडन रखना है उन लोगों को। पता नहीं कौन सा मज़ा आता है, बट आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा आपके फ़ोन में। अगर 1.4.1 का अपडेट आ चुका है तो अगर हिडन भी है, मतलब कहीं पर देखने को भी नहीं मिल रहा, तो भी आप इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो बहुत ही आसानी से। और यही नहीं, इसके अलावा एक और ऑप्शन है जो विजेट के अंदर मिलता है, स्मार्ट विजेट, जिसके अंदर एक ही विजेट रहेगा, बट उस एक विजेट के अंदर स्वाइप करोगे तो 3-4 विजेट एक साथ यूज़ कर सकते हो। इन दोनों को कैसे आप अपने फ़ोन पर, सैमसंग के किसी भी फ़ोन पर अगर 1.4.0 या फिर 1 का अपडेट आ चुका है तो कैसे यूज़ कर सकते हो, इसके ऊपर वीडियो बनाया है, जाकर देख लो। देवव्रत दास भाई पूछ रहे हैं, भाई सैमसंग गैलेक्सी F22 में एंड्रॉयड 12 का अपडेट कब आएगा, मतलब 1.4.0 का अपडेट। अब अगर मैं लिस्ट दिखाऊं आप लोगों को तो यहाँ पर आप देख सकते हो साइड में सैमसंग के जो 1.4.0 का अपडेट लिस्ट था, वो लिस्ट के मुताबिक जो लिखा हुआ है उस डेट में ही आना चाहिए, उसके आगे भी आ जाएगा आई थिंक, क्योंकि सैमसंग M21 में लिस्ट के मुताबिक मई को अपडेट आना था, बट आ गया अप्रैल में। M31 में भी सेम हुआ, F62 में भी सेम केस। तो आई थिंक F22 में भी जो डेट है उससे कुछ दिन पहले ही आ जाएगा, हो सकता है 1-2 हफ्ते पहले। और अगर अभी टाइम नहीं है उतना, डेट मुझे नहीं पता इसीलिए मैं बोल रहा हूँ, अगर अभी टाइम नहीं है उतना तो उसी डेट को आएगा। इनसेन पूछ रहे हैं, गेम बूस्टर में लैब्स का ऑप्शन शो नहीं कर रहा है। अब ये क्वेश्चन बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा कि गेम बूस्टर के अंदर जो लैब्स वाला ऑप्शन है, जिसके अंदर एक एक्स्ट्रा ऑप्शन अभी मिलता है, जिसको इनेबल करोगे तो आपको एकदम गेम मक्खन जैसा चलेगा, तो वो ऑप्शन नहीं मिल रहा, लैब्स का ऑप्शन। अब ये हो सकता है कि आपका जो गेम लॉन्चर है वो आपने अपडेट नहीं किया, तो एक बार गैलेक्सी स्टोर जाओ, ऊपर जो 3 बार हैमबर्गर वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करो, अपडेट में जाओ, और वहाँ पर अगर ये शो कर रहा है अपडेट तो उसको पहले अपडेट कर लो, अपडेट के बाद हो सकता है कि आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन रेनबो नेचुरल BD का, ये पूछ रहे हैं M21 का साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करे, इसके ऊपर एक वीडियो चाहिए, प्लीज़ गिव मी बेटर सोल्यूशन। तो जैसे कि मैंने कहा कि M21 से रिलेटेड ही सभी क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन पिछली बार भी पूछा था एक बंदे ने कि जो साउंड प्रॉब्लम है, मतलब M21 में साउंड बहुत ही कम है, उसको कैसे सॉल्व करें। इस बार भी मैंने लिया क्योंकि इसका वीडियो इसी हफ्ते के अंदर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो साउंड अगर कम है, M21 हो या फिर कोई भी फ़ोन, मैं इसको टाइटल में M21 नहीं डालूंगा, यानी फ़ोन, एनी एंड्रॉयड फ़ोन, ऐसा कुछ टाइटल रहेगा। तो अगर कोई भी फ़ोन हो, अगर आपके फ़ोन में साउंड का इशू है, साउंड कम है, तो उसको आप एक हद तक इंक्रीज़ कर सकते हो। तो वेट करो, वो वीडियो बहुत ही जल्द आ जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। MD आरिफ भाई पूछ रहे हैं सैमसंग F12 में कब तक आएगा अपडेट। तो वही एक ही आंसर मेरा,
लिस्ट के मुताबिक जो डेट लिखा हुआ है उसी डेट पर आ जाएगा या फिर उससे पहले भी आ सकता है। अब आप लिस्ट में देखो कौन सा डेट है, आपके पास सैमसंग का फ़ोन है, मेंबर एप्लीकेशन में जाओ, नोटिफिकेशन में जाओ, वहाँ पर आ जाएगा 1UI4 का जो अपडेट लिस्ट है वो, उसी के अंदर एक बार ढूंढ लो अपने फ़ोन और उसके बगल में मंथ लिखा रहेगा, डेट तो नहीं लिखा रहता, मंथ लिखा रहेगा। बैड वॉइस बैटल्स पूछ रहे हैं सर व्हिच इज़ बेटर F62 और MI Note 11 Pro Plus। मेरे मुताबिक अगर देखोगे तो दोनों में से कोई भी बेटर नहीं है, बट अगर यही दो चॉइस है तो F62 तो एक तो पुराना फ़ोन है और Note 11 Pro Plus ये बहुत ही नया फ़ोन है। अब आपको नए फ़ोन की तरफ तो जाना चाहिए। अगर परफॉर्मेंस और प्राइस को यहाँ पर देखें तो उस हिसाब से Note 11 Pro Plus आई थिंक बेटर फ़ोन है। तो बस इतना ही क्वेश्चन था आज के इस वीडियो में। जैसे कि मैंने कहा कि 7-8 क्वेश्चन है, 8 तो नहीं 7 ही क्वेश्चन था। और आप लोग जाओ नीचे कमेंट सेक्शन पर, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछो भाई, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। मैं अगर वो आंसर देने लायक लगा मुझे कि मैं आंसर दे सकता हूँ या फिर वो देना चाहिए, आपका हेल्प हो सकता है, तो मैं डेफिनेटली उस क्वेश्चन को पिक करूँगा और डेफिनेटली आंसर भी दूंगा। तो जाओ कमेंट करो, क्वेश्चन करो, #AskNeo लगाकर। और आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो में कुछ अच्छा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।